देखिए, पलक झपकते ही बत्तख का सिर धड़ से अलग हो गया। और यही इस पक्षी का रोज का काम है। दरअसल यह है दुनिया का सबसे तेज चलने वाली पक्षी, जिसका नाम पेरेग्रीन फाल्कन है। इसका हाईएस्ट स्पीड है 390 किलोमीटर प्रति घंटे। यह पक्षी शिकार को देखते ही आसमान का ऊंचाइयों में जाता है और वहां से 300 किलोमीटर की स्पीड से शिकार की तरफ ड्राइव लगाता है, जिसको स्टॉप तकनीक कहा जाता है। और ये तकनीक इतनी खतरनाक है कि शिकार कुछ समझने के पहले ही उसका सर अलग हो जाता है। आप सुनकर हैरान हो जाओगे कि इस पक्षी से इंस्पायर होकर अमेरिका का बिट्टू बम्बर बनाया गया। वे इतने खतरनाक हैं कि फास्टेस्ट एनिमल चीता और बाज जैसे पक्षियों पर भी हमला करता है।